हेलो दोस्तों, मैं जा रहा हूँ अपने भाई के साथ डोंगरगढ़ किसी काम से। तो आज हो सके तो वहाँ का नज़ारा भी आपको दिखाऊंगा। पांडू पुलिस की गाड़ी को जल्दी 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 सामने बैठ गए। बैठो गाड़ी में। हमारे गांव से डोंगरगढ़ के लिए 2 रास्ते जाते हैं। सीधा वाला सीधा माँ बमलेश्वरी मंदिर के पास जाता है और राइट साइड वाला जो है डोंगरगढ़ सिटी में जाता है। तो आज हम लोग सीधे वाले रास्ते से जाएंगे। भाई के शॉप के काम से कुछ सामान लेने के लिए हम लोग डोंगरगढ़ जा रहे हैं। तो मैंने सोचा, भाई ने ही बोला कि चल कुछ वीडियोज़ भी बना लेना। तो इसी बहाने हम लोग साथ में निकल रहे हैं। अभी जो है नवरात्र का समय है, तो डोंगरगढ़ में थोड़ा अच्छा चहल पहल तो होगा ही। वैसे हमेशा ही रहता है मंदिर के आसपास, लेकिन नवरात्र में थोड़ी सी चहल पहल बढ़ जाती है। रात के समय तो इतना भीड़ हो जाता है कि ज़्यादा ही मुश्किल हो जाता है। तो हम लोग वहाँ जा के देखते हैं कि दिन के समय वहाँ का भी माहौल कैसा है। और सामने जो पहाड़ देख रहे हो वही है माँ बमलेश्वरी का मंदिर, ऊपर में सबसे टॉप है। और उसके नीचे साइड जो है छोटी बमलाई जिसको बोलते हैं हम लोग। इंजन ऑयल नहीं है लगते काम नहीं। इंजन ऑयल काम है, खाए खाए कराते। अभी नवरात्र का लास्ट में आ गया है, तो इस वजह से अभी थोड़ा चहल पहल कम हो गया। नहीं तो शुरुआत में इतनी भीड़ रहती थी कि मतलब थोड़ा ज़्यादा ही दिखता था आसपास गाड़ियाँ। अभी थोड़ा शांत हो गया माहौल। गाड़ी में पेट्रोल थोड़ा कम है तो वैसे एक पेट्रोल हमारे गांव में ही मिल जाएगा। और हम लोग डोंगरगढ़ जाने के दोनों रास्तों में एक पेट्रोल पंप पड़ता है, तो फिर यहाँ आने जाने में दिक्कत नहीं होती पेट्रोल वगैरह के लिए। वो देख लो ऊपर में दिख रहा है, वो है माँ बमलेश्वरी का मंदिर। उसके बाजू में ही बड़ा सा टावर है, वही पे मंदिर। अभी नवरात्र है, इस वजह से पूरे बैरिकेड्स लगे हुए हैं। ये माँ बमलेश्वरी बड़ी मतलब ऊपर मंदिर जाने का रास्ता है, तो यहाँ पर से ज़्यादा पब्लिक इधर ही से आना जाना करती है। तो इस वजह से यहाँ पर बैरिकेड लगा हुए हैं कि पार्किंग में इधर जाओगे। हम लोग लोकल हैं तो चलता है हम लोग का। हम लोग अपनी मेन सिटी में जा रहे हैं
माँ बमलेश्वरी मंदिर के मेन दरवाजे से होते हुए साइड में पड़ेगा। बदले होता है। ये जो आप लेफ़्ट में देख रहे हैं वो माँ बमलेश्वरी मंदिर का मतलब ऊपर जाने का जो है एंट्री पॉइंट है। यहाँ से जाते हैं। राइट साइड में पूरी पार्किंग्स यहाँ पर भी रहती है। अभी रास्ता ही रास्ता है। हाँ कोई भी कैसे भी आ जाता है तो देख के ही गाड़ी चलाओ। हम लोग को जाना है अभी मेन सिटी, तो यहाँ से हम लोग अंडर ब्रिज के लिए कटेंगे, लेकिन यहाँ पर रास्ता ब्लॉक है भोजपुरी वाले वाला देखे तो हम लोग सीधे होके जाएंगे। यहाँ पर से भी एक और रास्ता रहता है, लेकिन यहाँ पर अभी दुकानें लगी हुई हैं। शॉर्टकट जा सकते हैं। विक्टर के आधा अगर स्कूल देर के लिए वो जो हमारे गांव से मैंने राइट साइड वाली जो मेन सिटी वाला रास्ता बताया था वो ये इधर क्या बोलते हैं राइट साइड से आता है और यहीं पे आके एक दूसरे से मिल जाता है। रिटर्न आज समय नाम दिखाऊँ सब। यहाँ पर है मेले का पार्किंग। यहाँ सामने जो है छोटी मंदिर के सामने ग्राउंड है, वहाँ पर मेला होता है और यहाँ पर पूरी पार्किंग्स हैं। इस साइड कार की, एक साइड बाइक की। दिन में इतनी सारी गाड़ियाँ हैं, मतलब अभी भी है पब्लिक अच्छी खासी। चल भाई वो पकड़ ही नहीं रहा है। लोग को अंडर ब्रिज में शोरगुल करने में ज़्यादा मज़ा आता है। हाँ, मज़ा नहीं। और मजा आ रहा है घूर के देखो ना बंद कर दो। अभी हम लोग को जाना है जेल रोड, मतलब थाने के पास में। तो ये बाहर है। यहाँ डोंगरगढ़ में भी ये पेट्रोल पंप डोंगरगढ़ का मेन सिटी में आपको यहाँ पर एक पेट्रोल पंप मिलेगा।
गाड़ी गिर गई। गाड़ी गिर गई। खार के रखूँ ये करो। निकाल देगा तो भी आईडी कार्ड बना दो। तीसरी बार लिखना है, ठीक है। जय कार्यक्रम माँ उसमें लिखा है कुछ है ना, भाग रहेगा माँ सुखना कबड्डी टीम लिखना है। हर बार प्रिंट कर यहाँ आओ और लिख गया तो ये वो इंसान है जो गायब हुआ है। हर बार करना पड़ेगा। ये थोड़ी कि एक बार बनाओ खींचते रहो, आज करना पड़ेगा और ना। वहाँ मेरे को ज़्यादा कुछ काम हो नहीं पाया, तो हम लोग वहाँ से निकल कर अब दूसरी शॉप में जा रहे हैं। वो सामने जो दिख रहा है 2 लोग फेरी बिल लगे हुए चार से, वहाँ पर होता है मेला इस साइड। तो अब हम लोग निकल कर जा रहे हैं दूसरी शॉप में। वहाँ हम लोग को शॉप पर कुछ सामान लेना है और फिर वहाँ से हम लोग निकल जाएंगे। इस साइड में आपको छोटी माँ बमलेश्वरी मंदिर जाने का रास्ता मिल जाएगा, वही रास्ता है। और वहाँ से मेला भी वहीं लगता है। छोटी माता के सामने में मेला ही लगता है। ठोक दी पुलिस की गाड़ी को ही ठोक दिया बोलेरो वाले ने। असल बात तो चढ़ में चढ़ा रही सब पुलिस गाड़ी सब ने निकाली सिंह यार। चल चलता क्या कर बहुत देखे। ले वाला देगा नहीं और लेगा भी नहीं। जाओ पप्पा को बोल के आना, सोनू चाचा आएंगे। सोनू चाचा कौन है? कौन है? जाओ बताना कौन है, बता के आना। सोनू चाचा आएंगे। कौन है? चाचा कपड़ा गीला भी नींद पड़ी हुई होगी ना। तो फाइनली हम लोग का सभी काम हो चुका है, तो अब हम लोग निकल रहे हैं अपने घर की ओर। इस रास्ते से हम लोग आए थे, उसी रास्ते से अब वापस जा रहे हैं। ये ऊपर बमलेश्वरी मंदिर का रास्ता।
ये बड़ी बिल्डिंग जो देख रहे हैं इसके साइड से जो है रोपवे यानी लिफ्ट डायरेक्ट नीचे से ऊपर माँ बम्लेश्वरी मंदिर ये तक जो जाने के लिए है लिफ्ट है। यहाँ पर रोपवे का रास्ता है, वो देखो जो दिख रहा है। जय माता रानी। ये है बड़ी बम्लेश्वरी माता का प्रवेश द्वार। यहाँ से एंट्री होके हम लोग सीधा ऊपर सीढ़ी पकड़ के दर्शन के लिए जाते हैं। पीछे जो एक्सीडेंट हुआ था बोलेरो और पुलिस के जीप का, सीन ऐसा था कि हमारे पीछे पीछे बोलेरो वाला चढ़ा रहा था, उसमें भी पूरी सवारियाँ उसकी बैठी हुई थी और वो धीरे धीरे चढ़ा रहा था, लेकिन पुलिस की कार जो है देखी नहीं और सीधा सीधा घुसा दी। यहाँ पर अब किसी को आने जाने से रोक रहे हैं। ज़्यादातर जो दर्शनार्थी होते हैं उन लोग को आने नहीं देते, लेकिन लोकल हो जाए तो फिर कोई रोक टोक नहीं है। सामने वाला जो पहाड़ दिख रहा है वो है प्रज्ञागिरी बौद्ध मंदिर है वहाँ पे। पता नहीं उस बेचारे बोलेरो वाले के साथ उस पुलिस वालों ने क्या किया होगा बाद में। तो हम लोग तो ज़्यादा कुछ नहीं, बस थोड़ा सा देखे और उसके बाद निकल ही गए, क्योंकि हम लोग को और भी हमारा काम बचा हुआ था। सामान ले जाना था, क्योंकि उधर भी थोड़ा सा काम बचा हुआ है घर तरफ भी। ये देखो उन लोग का फोटोशूट चल रहा है। वहाँ पर जो दिख रहा है सूरज के जस्ट साइड में वो है जैन मंदिर। वो बन रहा है, कई सालों से बन रहा है, पता नहीं पूरा रेडी कब होगा। लाल पत्थर बोलते हैं ना, उससे पूरा बन रहा है वो। बड़ी बड़ी क्रेनें, बड़ी बड़ी लिफ्ट लगी हुई है पत्थर को ऊपर ले जाने के लिए। लोग गाड़ी में भर भर के जा रहे हैं मेला घूमने के लिए। ये वो पेट्रोल पंप जहाँ गांव में हम लोग का सोनू फोटो स्टूडियो करके शॉप है स्टूडियो का, जिसमें सभी फोटोग्राफी, वीडियोग्राफी और फ्रेमिंग वगैरह का काम होता है, और भी बहुत सारे काम होते हैं। तो उसी के लिए हम लोग फ्रेम वगैरह लेने गए थे, साथ ही साथ और भी कुछ छोटे मोटे और काम थे, लेकिन कुछ काम तो हो नहीं पाए। कुछ काम हुए तो फ्रेम वगैरह मिले तो वो लेके आ रहे हैं, और बाकी थोड़ा काम छोड़ के भी आए हैं और कुछ ऑर्डर भी लगा के आए हैं। जब वो आ जाएगा नेक्स्ट टाइम तो फिर वो लेने जाना है।
है